A very good morning to all of you. Hope you all are fine and fit at your home. You should do the exercise regularly. रोज हमें एक्सरसाइज करनी चाहिए. टुडे वी विल डू सम एक्सरसाइज विद हुसैन मैम. आर यू रेडी फॉर दैट? सो रोल योर आर्म्स स्लोली स्लोली. डू इट फास्ट. स्लोली स्लोली. डू इट फास्ट. नाउ क्लैप योर हैंड्स. क्लैप क्लैप क्लैप. स्लोली स्लोली. डू इट फास्ट. Jump, jump, jump. Slowly, slowly, slowly. Do it fast. Okay. Raise your hands. Upward, downward, upward, downward. Hands, put your hands on your waist and move it clockwise, anti-clockwise. Clockwise, anti-clockwise. Okay, kids, you should do exercise regularly with your mama, papa, and your brother, sister. And one thing more, drink herbal drink regularly, 2 glass of milk, and 1 fruit daily. Okay, kids, let's start our English class. You know what's the topic? Sound of U. Sound A, na, an. Ba, na, ban. Na na nan. Ga sa na san. Fa na fun. Ra na run. Ga na gun. These are the words with the sound of a na an. A ga ag. Ha ga hug. Ma ga mug. Ba ga bug. Ja ga jug. Ra ga rug. Ta ga tug. और हमने अपनी लास्ट क्लास में कौन से वर्ड्स लर्न किए थे? अ म अम. मा म मम. Yam, yam, sam, sam. Okay, do you know what is the meaning of up? Here is a boy going upwards by stairs. ये stairs से कहाँ जा रहा है? ऊपर जा रहा है. जब हम एक ऊपर जाते हैं, that means up. जब हम नीचे आते हैं, that means down. जब आप ऊपर जाते हो ना, देखो one by one ये step लेके कहाँ जा रहा है? Up. तो इससे क्या बोलते हैं? Up, up. And what is this? This is a cup. You should drink milk in a cup. Papa, mama bhi isme tea coffee peete hai na. So, now I will tell you how to write cup. A cup. Ending sound is up, up. I will add cup. Ka says C. So, new word ban gaya na. Ka, up, a cup. And this is a डॉग. नो, इट्स अ बेबी ऑफ डॉग. डॉग के बेबी को हम क्या कहते हैं? पप्पी. तो हम इसे कैसे लिखेंगे? अप. नाउ आई विल एड पी. पी से इज प. तो क्या वर्ड बन गया? प अप. पप. आपके कई बच्चों के घर में छोटे छोटे पप्पीज भी होते हैं ना, तो दिस इज अ बेबी ऑफ डॉग. तो आज हमने Now we will read the new sound in English textbook. So let's take out your English textbook. This is your English textbook. Open the page number 44. पहले rhyming words करने से पहले हम सारे words को revise करेंगे. Okay? R ana run, S ana sun, B ana bun, G ana gun, F ana fun, N ana nun. These are the words with ending sound of a na an. ये वो वाले words हैं जो a na an की ending sound है. R aga rug, M aga mug, J aga jug, T aga tug, B aga bug, H aga hug. These are the words with ending sound of a ga ag. बार बार मैम आपको ending sound इसलिए बोल रही है क्योंकि अभी जो हम राइमिंग वर्ड्स करेंगे उसमें हमें क्या करना है? एंडिंग साउंड का ध्यान रखना है. एंड पेज नंबर 46. म म मम, स म सम, य म यम, ग म गम. दीज आर द वर्ड्स विद एंडिंग साउंड ऑफ अ म अम. नाउ दिस इज अ
up, ka apa cup, pa apa pup. This is the ending sound of a, pa, up. तो आज हमने फोर साउंड्स किए हैं, आ ना अन, आ गा अग, अ मा अम और अ पा अप. अब हम क्या करेंगे, अपनी इंग्लिश की नोटबुक में राइमिंग वर्ड्स करेंगे. सो लेट्स टेक आउट योर ऑरेंज नोटबुक. ओके, दिस इज योर इंग्लिश नोटबुक. योर मामा विल राइट द हेडिंग लाइक दिस, राइमिंग वर्ड्स. टुडेज टॉपिक इज राइमिंग वर्ड्स. आज हम कौन सी साउंड की राइमिंग करेंगे, यू साउंड की. कौन सी साउंड की, यू साउंड की. ओके, यू से इज अ. ओके, योर मामा विल ड्रॉ द पिक्चर्स. आफ्टर दैट मामा विल राइट वन वर्ड. यू हैव टू राइट टू मोर वर्ड्स. ओके, दिस इज रन, रा आना, रन. आना अन, एंडिंग साउंड इज अ, ना अन. हमने वो वर्ड्स लिखने हैं जिनकी लास्ट साउंड कौन सी होगी, अ ना अन. लाइक दिस मैम विल राइट स अ ना सन, ग अ ना गन. और इसके अलावा आना अन के कौन से वर्ड्स हैं, ब आना बन, ना आना नन, फ आना फन. यू विल राइट एनी टू वर्ड्स विद द एंडिंग साउंड ऑफ अ ना अन. नेक्स्ट वर्ड इज ब अ गा बग. बग इज अ स्मॉल इंसेक्ट. Ending sound is a, ga, ag. So here we will write ha, a, ga, hug. Hug means mama, papa आपको hug करते हैं ना जब वो आपको प्यार करते हैं. R, a, ga, rug. Ba, ga, bug. Ha, ga, hug. Ra, ga, rug. Ta, ga, tug. You will write any two words. G am a gum. Now we will write y a ma yum. And ma a ma mum. Ending sound a ma um. A pa up. अब a pa up के मैम ने आपको टू ही वर्ड सिखाए थे, क अ पा कप, प अ पा पप. ओके किड्स, यू विल डू दिस वर्क इन योर ऑरेंज नोटबुक एंड रीड द साउंड बिफोर राइटिंग इट. आपको वर्ड्स लिखने से पहले हमेशा साउंड्स बोलनी है. कुछ बच्चे अभी भी जो है साउंड्स नहीं बोलते हैं, तो पेरेंट्स बी कॉपरेट विद अस एंड स्पीक द साउंड वाइल राइटिंग द वर्ड्स और रीडिंग. जब भी आप रीड करो या लिखो आपको साउंड जरूर बोलनी है. नाउ वी विल मीट यू अगेन इन अ नेक्स्ट क्लास. बाय.